यस रवि भाई, मैंने सुना है कि आप सीएमडी यूज कर रहे हैं। तो जी सर, गुड। सीएमडी से सर आप कितने टाइम से यूज कर रहे हो? जी गुड मॉर्निंग सर, मैं रविशंकर सर। मैंने CM2 सर लॉन्च हुआ था उसी दिन मैंने करीब उसमें से तो 4 महीने सेल कर दिया था और 1 महीने यूज कर रहा था सर। तो करीब हफ्तों हो गया सर इसको यूज करते मेरे को। तो बराबर। मेरे को इसमें बेनिफिट अच्छा ये मिला कि सर जिसमें जब उसको लेता था तो मेरे को एनर्जी ऐसे लगता था कि हाँ मैंने कुछ काम किया लेकिन थकावट महसूस नहीं हुआ। ओके। और साथ में सर मेरे को थोड़ा इन्फेक्शन था, सर्दी जुकाम था और खांसी भी आती थी। हम्म तो उससे मेरे को ये फायदा हुआ कि यानी खांसी मेरे को कभी नहीं आ रही है, ना सर्दी मेरे को भी है। हम्म हम्म, हम्म, हाँ, तो मेरे को ये बेनिफिट मिला। एक हफ्ता करीब हफ्ता हो गया सर ये करते बराबर। ये लेते हुए सर। हम्म और इसी को फायदा देख के मैंने एक फ्रेंड को दिया, उसने भी मेरे को बोला कि ये मेरा भी अच्छा हो रहा है। तो मैंने बोला सर ये CMD का कमाल है, आप हम्म इसको यूज करो, आपका अच्छा हेल्थी भी रहेगा और प्लस आपको वो भी रहेगा, इम्यूनिटी हम्म पावर हम्म भी बढ़िया रहेगा। और जो हम्म, कोई भी शारीरिक प्रॉब्लम होगा वो भी सॉल्व हो जाएगा। बराबर। यानी आपको खुद सर्दी जुकाम और खांसी के अंदर फायदा हुआ, और जी ये फायदे को देख के आपने अपने दोस्त को बताया तो उसको भी हाँ, उसको भी सर वो अच्छा हुआ सर, उसको भी। अच्छा परिणाम मिला। तो और जी लोग कुछ मांग रहे हैं आपसे कि कैसा है अभी? हाँ सर, मांग रहे हैं सर। मेरा करीब 5 ऑर्डर तो है, ऑलरेडी ऑर्डर है सर। तो CMD मिल नहीं रहा था इसलिए मैंने उनको अभी ना बोल दिया था। फिर भी अगर हम्म, आ जाएगा तो मैं उनको लेकर तुरंत सेल कर दूंगा, उनको दे दूंगा सर। बराबर। जी। तो यानी कि बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है मार्केट के अंदर उसका, मार्केट के है अंदर ना? बहुत अच्छा है सर, यानी कि लगभग बहुत अच्छा है सर। दूसरा, हम्म फर्स्ट बात तो सर जो भी RO को पानी हम लोग पीते हैं वो देश पानी पी रहे हैं। हम्म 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 जो भी इसमें मिनरल है वो मिनरल निकल जा रहा है। तो कम से कम सर हमारा CMD आया तो सर हमारा पूरा मिनरल तो सर पूरा 84 मिनरल तो मिल जा रहा है शरीर के लिए सर। बराबर। और ये मिनरल जी। की वजह से ही आपको आपका ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है, इसीलिए आपको एनर्जी ऐसा लगता है, आपको थकान ज्यादा नहीं लगती थकान है, और ये तो सारे बीमारियों में अच्छी तरह से काम कर रहा जी है ना? आप पाइल्स में, डायबिटीज में, कैंसर के अंदर, जी जी हेडेक के अंदर, हर जगह पे आप देखिए, जी। जॉइंट पेन में किसी को आपने दिया है, घुटनों के पेन या हाँ सर जोड़ों के मैंने दर्द? हाँ सर, जो मैंने कर्नाटक के लिए मैंने भेजा है सर, वो पाइल्स और पेन के लिए भेजा हूँ सर। बराबर। तो उन्होंने स्टार्ट किया लेना दूसरे कि नहीं और किया? पाइल्स में सर मैंने सर अभी नहीं किया है, कल ही पहुंचा है सर। वो आज ने मैं उसको बताया हूँ कि ऐसे ऐसे लेना है जो जो ओके प्रोडक्ट है। और उसने चालू कर दिया है, ऑलरेडी चालू कर दिया है। उसको 1 हफ्ते का मैंने उसको वो बताया हूँ कि 1 हफ्ते बाद आप मेरे को इन्फॉर्म करिएगा, तो मैं आपको कैसे रिजल्ट कैसे है वो खुद बताएंगे सर वो। बहुत बहुत बढ़िया सर, ये बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आपने मिले हैं। और अभी ये नया जी स्टॉक जी ऑलरेडी आ चुका है, तो आप लोगों से वो लेके प्रमोट करिए, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट यहाँ से मिलने वाले हैं सर। जी सर, ऑलरेडी मेरा 5 ऑर्डर है, मेरे को लेना ही है सर। एक ये था कि अभी नहीं हुआ है इसलिए मैं DLCP तो गया नहीं, पूछा भी नहीं। हम्म। लेकिन मैं कल पक्का जाऊंगा सर, कि आ गया होगा तो मैं तुरंत ही ले लूंगा सर उसे। ओके ओके। जी।